सो हेलो एवरीवन, मेरा नाम है रंजीत। स्वागत है आप लोग का फिर से एक नए वीडियो में। गाइस, अगर आपके पास इन्फिनिक्स का स्मार्टफोन है और आप लोग के फ़ोन में ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तो इस वीडियो में उसका सोल्यूशन बताने वाला हूं। तो आप लोग वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए और वीडियो को अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले चले जाना है आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स में। देन सेटिंग्स में जाने के बाद आपको चले जाना है बैटरी लेब में। बैटरी लेब में जाने के बाद आप लोग को चले जाना है AI स्मार्ट पावर सेविंग मोड में। उसमें जाने के बाद आप लोग को दो ऑप्शन मिलेगा, स्मार्ट पावर सेविंग और दूसरा मिलेगा AI स्मार्ट स्टेंगरी रिमाइंडर। आपको ये दूसरे ऑप्शन पर क्लिक कर देना, जैसे बंद हो जाएगा आप लोग का सिस्टम हट जाएगा। आशा करता हूँ गाइस आप लोग को यह वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल बनाए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय हिंद, वंदे मातरम।